ये बंदा इसने मेरे मॉन्स्टर को तालाब के अंदर फेंकने वाला है और कह रहा था तालाब के अंदर फेंकने के बाद इसके अंदर से बहुत सारी चीजें निकलेंगी, जो कि क्या निकलेंगी आखिर में पता चलेगा। लेकिन ये बंदा खींचता है तो इसको बहुत ताकत लगानी पड़ती है। ऐसी कौन सी चीज फंस गई जिसको इतना ताकत लगाकर खींचना पड़ा। आखिर में जब कुछ ऐसा निकला जिसको देखने के बाद इसके रोंगटे खड़े हो गए और आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उसके बारे में जानने से पहले आप सिर्फ माँ की कसम देने वाले बंदे को लाइक सब्सक्राइब करते हो। हम लाइक सब्सक्राइब करने के लिए बोल देंगे तो आप करते हो नहीं, क्योंकि माँ की कसम नहीं देते ना। जब ये बंदा अपनी पूरी ताकत लगा के इस मॉन्स्टर मैग्नेट को बाहर खींचता है तब इसके अंदर पहले शुरुआत में घास फूस ज्यादा नजर आता है, लेकिन इसके अंदर से इतना बड़ा लोहे का खोपड़ी मिलता है आपकी स्क्रीन पर देख